सुबह सुबह का मौसम देख लो, बहुत तगड़ी आंधी के साथ, बहुत तगड़ी बारिश के साथ। ये लो भाई, अरे पूरा भींगा पड़ा। ये लो, तगड़ी बारिश के साथ और तगड़ी आंधी के साथ। देख लियो कैसे पड़ा हो। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग, अनदर डे। क्या लग रहा मैं सो के उठा हूँ? हाँ भाई सो गया, नींद आ रही है भाई। आज घर ही हूँ, कहीं मैं जा रहा हूँ। देखते हैं कैसा बोरिंग दिन रहता है आज। और दोबारा सोऊंगा, नींद आ रही है बहुत तगड़ी वाली। और देखता हूँ आज जी भी जाऊँगा, पर आज जाना पड़ेगा यार। चलते हैं यार, कुछ हो ही ना पा रहा यार ब्लॉग में। तो आप दिखाते हैं क्या है ब्लॉग में। अभी थोड़ी देर और नींद खींच लूँ, 1 घंटा, फिर बिरयानी खाने चलेंगे। फिर उसके बाद हमारे जी भी चलेंगे। देखते हैं पहले और छोटे वाले दुकान पे, तो वो थोड़ा काम वाम निपटा लेंगे दुकान का, फिर जब तक फ्री हो ही जाऊँगा। और लाइक फॉलो करे रखो यार, क्या सिस्टम है यार। ब्लॉग ना उठो यार, शॉर्ट्स ब्लॉग चलाओ यार, ब्लॉगों को भी चलाओ। और कमाल भाई ने बाल कटवा लिए, कैसी लग रही है कटिंग बता दिया कमेंट करके। और क्या है सिस्टम अपना ऐसे ही पड़ा। देखिए कैसे पड़े, रात के नहीं लगता पत्ता नहीं पड़े। मैं रात को सोता हूँ, दिन में बहुत सोऊंगा। मैं आलस बहुत तगड़ा वाला भरा पड़ा। चलो देखते हैं अभी क्या सिस्टम है, मिलते हैं अभी थोड़ी देर में, बताते हैं। अब भी निक्को भी तो खाएगा ही ना। लो भाई निक्को देखे कैसे भर रहा हूँ। मैंने तो अपना भैया उधेड़ दिया, देख लो मेरा डोंगा उधेड़ दिया मैंने। कौन सा मोहित कह रहा? हाँ, पता कहाँ क्या रहा है यो? तुमसे बढ़िया नंबर आएंगे, तुमसे बढ़िया नंबर आएंगे। पकड़ी अब तो भोले के हाथ में पास करवाना। अब तो 12वीं में फिर तो ये और कमा तो बनाओ कुछ भी। कितनी मेरी 65% थी, 65। कंपटीशन चल रहा भाई, देख लो। दिखाओ भाई बैग अपनी, बताओ भाई किसकी है? पटवारी की है। तो भाई मैं थोड़ी इंजीनियरिंग चल रही है क्या मेरी? तेरी क्या चल रही है? इंजीनियरिंग। हाँ पेट देख लो, या के पेट देख लो। अरे यार पूरे दिन अपनी बॉडी फोड़ी न दिखाते रहे। कितनी परसेंट होगी? तो 11%। भाई देख लो अब इनमें जो थाई को वो चल रहा, देख लो देखो कुछ है ना। तू बता ना किसकी बढ़िया है? किसकी है? भूरी काली काली ना, काले की है। तू बता लो भाई। भाई हम जा रहे हैं जीबीयू में, ठीक है। आप देखते हैं गार्ड जाने देते हैं नहीं, आज इनसे लड़के जाएंगे, आज कुछ भी होगा। अच्छी चला देंगे। अरे हम ना बैठे पीछे, देख लो गाइस। काफी दोस्त लग रही मोटा। भाई जीबी में आ चुके हैं। अब तुम देख रहे हो पीछे बोर्ड लगे पड़े हैं, हमें देखने आए। वो हुआ है यहाँ पे। अरे कॉलिंग करके हमने भैया बुला ली, कह रहे भीतर आ जाओ। हमारा भाईचारा बहुत बड़ा है। ठीक है, ऐसे ही अपना सिस्टम था। तो हम भीतर जा रहे हैं, एंट्री देख लो अब तुम हमारी। लो भाई हम पहुंच चुके हैं भाई तुम्हारे स्टेडियम में। बहुत दिन से हमें मैच की लगी पड़ी। लो भाई लो, हाय हाय एसी चलना, मज़ा आ गया तो होता है।
देख लो भाई मैं चल रहा हूँ सामने। कौन जाना ए ले भाई हो जा भाई एक आध गोल बोल होएगा ना होएगा। ए होगा होगा भाई होगा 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 भाई होगा कि एक गोल होगा। रिकॉर्ड ना हो पाया, एक गोल हो चुका रिकॉर्ड ना हो पाया यार। रेड वाली ने एक गोल कर दिया। होगा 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 एक नीली वाली ने कर दिया। 2 गोल रिकॉर्ड हो चुके मेरे फोन में। यो नीली वाली पे शर्त लगा रहा हूँ मैं, रेड वाली पे ठीक है। सो आज मोमोज की शर्त है ठीक है भाई। सब मोमोज की शर्त है। अगर रेड वाली जीती तो तू खिलाएगा। हम खिला देंगे। ठीक है तो भाई आप यहाँ कह दी मैं खिला दूंगा, अब देख लो। हम यहाँ आज के आ चुके हैं धोरा। भाई से मिलने नहीं या भाई से मिलने को आए हम। हमारा बिग फैन है, हमारा बिग फैन है भाई। हम यहाँ के बिग फैन हमारा हम नहीं करवाया है। मैं जैसे देखा जाए तो यूट्यूबर हैं या घर को ले चले बोर्ड है। चोरन वाली हरकत करता रहे घूम और कुछ कौन तो रहना है बस चोरन वाली हरकत रहे। भाई मैं देख रहा अपना बास्केटबॉल को, हम घर को जा रहे हैं। रेड वाली टीम जीत चुकी है। यूँ मामा उसको आएगा जैसा शर्त लगी खिलाएगा ना भाई। भाई ये स्कूटरी में इतनी बड़ी दिक्कत चल रही है ना, साड़ी ऐसा मन कर रहा है आप फेंक दूँ पर एक पर क्या करूँ यार। पहली चीज़ है जो घर वाले ने दी तो वजह से मन तो करता ना। बहुत बेकार चीज़ है, मतलब कभी भी ना लाइफ में स्कूटरी मत ले लियो तुम। साड़ी 1 साल टिकाएगी फिर वहाँ के बाद तुम्हारी ऐसी तैसी करके रख देगी। क्या कहे यार। चलो भाई कुछ खा पी के चाहिए उसको सैंडविच हो घर को लेकर लेते हैं उसे। लो भाई देख लो सिस्टम ठीक है भाई। मेरी बात याद रह गई तुम। अगर तुम्हें मैं देखना हो तो गाइस तुम आओ पहले कासना ग्रेट नोएडा कासना से आओ तुम जी भी हो। फिर उसके बाद 5 नंबर गेट से एंट्री है, सीधा है, कहीं रुकना ना सीधा है। फिर भाई कैंटीन पे हम सैंडविच पैक करवा रहे तो मैं कह रहा है सो हॉट डॉग ले लो। पता क्या कह रहा है गर्म कुत्ते तुम ही खाओ गर्म कुत्ते। तुम ही खाओ भाई गर्म कुत्ता। क्यों भाई हॉट डॉग भाई होता ना एक चीज़ यार। कैसे कैसे आदमी भाई बात करने में तो कैन वाली माउंटेन ड्यू। हाँ भाई नंगे धड़ंगे है भाई। तुम हमारे व्लॉग चैनल सब्सक्राइब करो, पता लग जाएगी वीडियो की। इसकी अब तो 3 बार चकरा चुके हैं ना। आ गई कैसे अभी सांस और साइड से भेंट। हाँ इधर से लेटा नहीं सर इधर ना हो काम से ऊपर क्या है ना चटकाना बहुत रेयर केस है। आवाज आने की थोड़ी मुश्किल है। बिल्कुल फोन दिखाइए आकाश पे फोन भाई। आकाश घूमने गया और इसी के तब फोन करके पूछ लो कैसा टूर है वहाँ पे। कॉल पे रही ठीक है। अब पूछ लेता हूँ मैं वहाँ से कैसा टूर है वहाँ। फोन पे डाल रहा हूँ देख भाई यार। वहाँ में तो यहाँ में तो नंबर ना दिखे, नंबर निकालना पड़ेगा 1 मिनट। कौन सी झील पे है? गुच्चीपुरी पे। अच्छा और कौन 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 खाए हो? अच्छा यहीं पे गए अभी? कैसे कहो
अच्छा मतलब यहाँ सो ये मसूरी में या आते समय जब मसूरी? अच्छा फिर काका बात हुई? अच्छा उत्तराखंड की हुई गाड़ी? हाँ बहन जो वो तो कर दिखा होंगे कि बहन जो एकदम हेट में बोले हैं वो। अच्छा हाँ साढ़े वोट दे पर एक। अच्छा सही है फिर लिए तो फिर ठीक है। मोह लगी दिए। हाँ फिर ठीक है। अच्छा और बाकी यहाँ की वो करके आएगा मार्केट वार्केट करके आएगा या की? हाँ अच्छा सुबह घूमोगे? बारिश वारिश का क्या सिस्टम रहा? अच्छा वही बारिश। चल फिर ठीक है मजे लो। मसूरी से कौन ऋषिकेश? गाड़ी वाड़ी लग गई कहीं पर चलो कोई ना मैटर सॉल्व हो गया। नहीं तो मुझे जाना पड़ता है हमसे। जिस किडिंग अगर और बताओ व्लॉग की तो आज देख रहे हो देखें ढोने में कुछ तो आ रहा है असर वसर तो आ रहा है भैया। इन वाली बलियों ने पेट लूँ ना पेट ऐसा बिचर है ना बिल्कुल देखें बिचर है जो वैसे आवे दूसरी सेंड हो वो अलग वो ठीक रहे वह हम तरह छो ही रहे वह। अरे मन ना लग रहा तेरा? गाइस मिलते हैं एक नेक्स्ट व्लॉग में। इस व्लॉग को करते हैं बैंड। आई होप व्लॉग पसंद आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब। सो जाओ तुमने मैं भी सो रहा हूँ।